राधे राधे एवरीवन, वेलकम टू वंशिका के ब्लॉग। तो अभी बज चुके हैं सुबह के 11 और मैं कोचिंग से भी आ चुकी हूँ। तो यहाँ पर मैंने ब्रेकफास्ट किया जिसमें थे समोसे और जलेबी, और उसके साथ मैंने चाय पी। और फिर शाम को हम लोग अपने छत पर आ गए थे। जैसा कि आप जानते हैं, दिवाली भी आ चुकी है, तो यहाँ पर हम अपने घर पर सेजे डाल रहे थे। और ये रात में कुछ इस तरह लग रही थी और बहुत ही अच्छी से शाइन कर रही थी और हमारा घर बहुत ही अच्छा लग रहा था, आप देख सकते हैं। और फिर शाम को मुझे भी खाने का मन हो रहा था, तो मैंने वो बनाई। सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो, टिल देन थैंक यू।